गलत खांसी का सिरप दिया तो खांसी और बिगड़ सकती है। आज क्लिनिक में आने वाले ज्यादातर मरीज कहते हैं, डॉक्टर साहब खांसी बंद ही नहीं हो रही। लेकिन सबसे पहला सवाल होता है, खांसी सूखी है या बलगम वाली? अगर खांसी सूखी है, गले में खराश है, रात में ज्यादा बढ़ती है और बलगम नहीं निकलता, तो ये ड्राई कॉफ है। ऐसे में सही चॉइस होती है खांसी दबाने वाली दवा, जैसे डेक्स्ट्रोमेथोर्फन या कोडीन वाले सिरप। लेकिन अगर खांसी में बलगम निकल रहा है, छाती भारी लगती है या सुबह ज्यादा खांसी होती है, तो ये वेट कॉग है। ऐसे मरीज में खांसी दबाने की दवा देना बहुत बड़ी गलती है। यहाँ सही ऑप्शन होता है एक्सपेक्टोरेंट या म्यूकोलाइटिक, जो बलगम को पतला करके बाहर निकाले। याद रखिए, सूखी खांसी श्वास खांसी दबाए, बलगम वाली खांसी श्वास बलगम निकालें। क्लिनिक में सही सिरप चुनना ही जल्दी आराम की चाबी है। सब्सक्राइब मेड सिंप्लीफाइड विद डॉक्टर प्रमोद।